ओके जी, दिस इज़ आसिफ। ओके जी, ये मेरी वीडियो है जो एक बेचारे से लड़के की वीडियो है जो रात को कॉल सेंटर में काम करता है और सुबह अपने कपड़े खुद ही धोता है। और इस वीडियो में आपको मैं सबसे ज़्यादा ये बात बताऊंगा कि हम घर पे कैसे अपने इजीली कपड़े सारे धो सकते हैं। बॉयज़ लोग, जो इतने लोग अपने घरों से हॉस्टल्स में रह रहे हैं, जो लोग जल्दी से अपने घर में खुद कपड़े धो सकते हैं बड़े आसानी से तरीके से और बड़ी जल्दी तरीके में, और कोई इतना मसला नहीं, और सबसे आला कपड़े धुलेंगे। और इसी वीडियो के साथ अब मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन करके अब मैं वीडियो शुरू करूँगा। और वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि हम किस तरह क्या क्या स्टेप्स होते हैं कपड़े धोने के, कितनी जल्दी हम लोग कपड़े धो सकते हैं, अपने घर में खुद धो सकते हैं, और इसमें इतने पैसे भी नहीं लगेंगे। ओके, चलो वीडियो के साथ शुरू करते हुए मैं अपनी वॉशिंग मशीन के पास जाऊँगा, जिसके अंदर मैंने पहले से ही पानी डाल दिया हुआ है। और ये देख सकते हैं आप, पानी पहले डाल दिया हुआ है और बस इसके अंदर सर्फ भी डाल दिया हुआ है। उसके अलावा अब मैं इसके अंदर, और इसी के साथ अब मैं आपको एक दोबारा सर्फ डालता हुआ दिखाऊंगा कि सबसे बेहतर तरीका यही है कि हम पहले मशीन चलाएं ताकि चलते हुए पानी के अंदर मशीन में सर्फ डालना अच्छा होता है। यस, देख सकते हैं आप, झागो झाग पानी हो गया, कपड़े ने भी वाइट हो जाना है। और सबसे पहले वीडियो स्टार्ट होते साथ अब सबसे पहले जब मशीन चल के सर्फ अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा, उसके बाद आप लोगों ने अपने सबसे प्यारे प्यारे वाले कपड़े इसमें से चूज़ करने हैं। जिस तरह के मेरे सबसे प्यारे कपड़े हैं, ये 2 हुड्स, उसके अलावा ये डाल दूंगा मैं क्योंकि मुझे ये सबसे ज़्यादा प्यारे हैं और सबसे अच्छे कपड़े हैं मेरे ये। और उसके बाद मैं अपनी ये प्यारी सी 2-3 शर्ट्स डालूँगा। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल साफ़। पहले वो वाले कपड़े सारों ने डालने हैं जो ज़्यादातर साफ़ हैं, जिनका आपको रंग उतरने का ख़तरा है, जो वाइट कपड़े हैं जिनका आप कलर नहीं उतरता, बिल्कुल आपने वो डालने हैं कपड़े, जिस तरह के मैं डाल रहा हूँ, बिल्कुल इसी तरह। ये देख सकते हैं आप। हाँ जी, देख रहे हैं आप, ये लें जी, कपड़े धुलने अच्छी तरह शुरू हो गया। और हम इसको अब आप टाइम चेक कर सकते हैं। अब अभी हमारे पास 2 मिनट हो के 30 सेकेंड्स हैं, विच मीन्स 2.5 मिनट हो गए हैं। उसके अलावा अब हमने 2.5 मिनट के बाद तकरीबन इसको हमने ये पे अभी मैंने स्टार्ट नहीं किया था सही, अब मैं इसको फुल यहाँ तक करूँ। अगर आपके कपड़े ज़्यादा गंदे हैं तो आप इसको यहाँ तक कर सकते हैं, ज़्यादा गंदे हैं अगर ज़्यादा गंदे नहीं हैं तो आप बेशक हाफ़ चलाएं, बेहतर है। क्योंकि आप ऑफ़िस लड़कों के लिए काफ़ी है, क्योंकि वो इतना गंदे तो करते नहीं, जाते हैं ऑफ़िस, बैठते हैं कुर्सी टेबल पे, काम शाम करते हैं, कॉल्स करते हैं, या जो भी काम ऑफ़िस बॉयज़ होते हैं करते हैं आ जाते हैं, नहीं तो इसलिए इतना मसला नहीं है। लेकिन हम इस तरह कर सके, ये कपड़े धोने का सबसे आसान तरीका है घर में और सबसे सस्ता तरीन तरीका है। इससे ना तो घर वाले परेशान ना हम परेशान, पैसे भी, सेविंग्स भी जल्दी हो जाएंगी। उसके अलावा मैं आपको इसी वीडियो से आपको ये बात भी सिखाऊंगा कि इसी वीडियो से हम अगर कभी घर पे कभी कोई नाराज़ हो जाए, कोई पर्सनल मामा नाराज़ हो जाए, या कोई जीएफ हो तो वो नाराज़ हो जाए, तो या कोई बीवी, अगर कोई मैरिड पर्सन ये वीडियो देख रहा है तो उसके लिए बेस्ट आइडिया है कि कभी कोई मसला हो, कोई भी नाराज़ हो, तो उसको स्पेशल कपड़े धो के दे दो, वो खुश हो जाएगी। गारंटी, 100% गारंटी, एक्सपीरियंस आइडिया, ठीक हो गया। और इसी के साथ अब मैं क्या कहते हैं, दूसरे कपड़े देखूंगा अपने, ताकि उसके बाद कौन सा पॉट डालना चाहिए, अब उसके बारे में आपको थोड़ा सा गाइड करूंगा, क्योंकि जिसने कभी कपड़े नहीं धोए उसके लिए वीडियो बहुत काम वाली है। और वो अगर कभी मामा पापा कभी कोई भी नाराज़ होते हैं, कपड़े धो के उनको मनाने का सबसे बेस्ट तरीका है, अगर आपने अभी तक ये अपने घर में नहीं किया कभी तो। ओके, इसी के साथ अब मैं अपने कपड़ों की तरफ आऊँगा, जो मैंने अपने कपड़े अभी तक देखे हैं और जो मैंने सेलेक्ट किए हैं, जो इसके बाद डालूँगा, उसी के साथ मैं आता हूँ अपने दोबारा कपड़ों पे। और ये हैं मेरे वो दूसरे कपड़े, जिस तरह के ये जीन्स आ गई मेरे पास, एक ये जीन्स आ गई। उसके अलावा मेरे पास ये एक प्यारी सी कैलिफोर्निया की शर्ट है, इसके ऊपर कैलिफोर्निया लिखा है, आप देख सकते हैं। उसके अलावा ये भी एक मेरा अपर है, बड़ा प्यारा सा, इस तरह नहीं प्यारा लगेगा, अभी गंदे हो गया ना। अभी इस बार ये एक ब्लू कलर की नेवी ब्लू शर्ट है, बहुत आला ब्रांडेड किस्म की, देख सकते हैं आप, इस पर एक प्यारे से टेक्सचर बने हुए हैं। और इसी के साथ एक और ब्रांडेड शर्ट आई है, जॉर्जिया, लेकिन ब्रांड नहीं नज़र आएगा क्योंकि उल्टा है, लेकिन मैं आपको दिखा दूंगा, कोई मसला नहीं। कि ये देखें,
ब्रांडेड शर्ट जॉर्ज की। ओके हो गया। उसी के साथ मैं अपनी जीन्स की तरफ आऊँगा। जीन्स में मेरे पास एक ये पैंट आती है, बहुत मज़ेदार स्टाइलिश लुक, बॉयज़ लुक देख सकते हैं आप, बड़ी हैवी मज़ेदार। उसी के साथ एक और मेरा प्यारा सा शर्ट है जिसके ऊपर ये बना हुआ है, देख सकते हैं आप कितना प्यारा है। ये भी धुल के और प्यारा लगेगा और जो इसे पहनेगा वो तो और भी प्यारा लगेगा। और हाँ, अगर किसी को शॉपिंग करनी हो तो मुझसे रब्ता कर लेना, मेरे इस वीडियो के नीचे कमेंट्स कर देना, मैं आपको बता दूंगा, गाइड कर दूंगा जहाँ से अच्छे और सस्ते कपड़े मिल जाएंगे आपको बहुत ही हेवी जगह से। कभी कभी कोई बंदा कोई लाहौर से बाहर का हो तो कोई मसला नहीं, बता देना, लाहौर में अच्छी जगह पर शॉपिंग करने का आइडिया दे दूँगा, रेफरेंस दे दूँगा अपना, जाके अच्छी शॉपिंग कर लेना। और उसी के साथ एक प्यारी सी नेवी ब्लू पैंट पे आऊँगा। और कभी नेवी ब्लू पैंट अगर ना पहनी हो तो ज़रूर एक बार वाइट शर्ट के ऊपर ब्लू नेवी पैंट पहन के चेक करना, बहुत ही क्लासी लुक आएगी, बता रहा हूँ। जो भी देखेगा फैन हो जाएगा आपका, मैं बता रहा हूँ, गारंटी। और इसी के साथ मेरी ग्रे शर्ट है एक, ये अमूमन मैं ज़्यादातर घर पे पहनता हूँ, यहाँ कभी जिम या कभी वॉक पे जाना हो, मॉर्निंग वॉक, जॉगिंग, समथिंग लाइक दैट, इस तरह करके, ठीक है। उसी के साथ अब मैं अपने वापस कपड़ों की तरफ आऊँगा ताकि देखें कितने को कपड़े हो गए हैं। ओ, अभी तो बहुत टाइम है, अभी तो टाइम बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है। चलो, इसी के साथ अब आपको मैंने ज़्यादा बेसिक चीज़ें बहुत ज़्यादा कुछ बता दिया कि अब इसके बाद मैं आपको ये गाइड करूँगा कि इसके बाद अब ये जब शर्ट्स बाहर आएंगी, इसके बाद जो प्रोसेस होगा वो मैं करके दिखाऊंगा। और उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि इसके बाद हमने क्या काम करना है। ये जब कपड़े बाहर आ जाएंगे, इन कपड़ों के बाद हमने दोबारा अपने वही अच्छे कपड़े, मतलब जिस तरह शर्ट्स हैं, हुड्स हैं, अगर कोई ज़्यादा और पड़े हैं तो वो डाल लेंगे। उसके बाद हुड्स के अंदर डाल के या शर्ट्स डालेंगे। शर्ट्स के बाद हम लोग अगला वो स्टार्ट कर देंगे, टाइमर ऊपर सेट करेंगे कि ये करना है। अगर सर्फ की ज़रूरत हुई आप चेक कर सकते हैं हाथ लगा के, अगर आपको लगे या गंदा पानी ज़्यादा लगे तो आप सर्फ ज़्यादा डालें, पानी भी चेंज करें। उसके बाद चेंज करने के बाद अब आप अगले प्रोसेस में आएंगे, वो मैं अब आपको ब्रेक के बाद बताऊँगा। जैसे ही वो ख़त्म होता है मैं फिर आपको दोबारा बताता हूँ, ठीक है। ओके, वीडियो के साथ वापस आते हुए अब हम जब मशीन से ये आवाज़ आने लग जाए ना, इसका मतलब है वो आपके कपड़े धुल के रेडी हो गए हैं, देख सकते हैं आप। पूरा टाइम होगा और वीडियो के साथ ही ये लें जी। अब मैं वीडियो 2 मिनट के लिए पॉज करूँगा क्योंकि मेरे पास कोई है नहीं जो वीडियो बना सके मुझे कपड़े निकालते हुए। और मैं मशीन से कपड़े निकाल के आपको इसको आगे वॉश करने का प्रोसेस बताऊँगा। और इसके लिए आपको सिर्फ 1-2 सेकेंड्स की ब्रेक चाहिए होगी। कपड़े निकालने के बाद आसिफ इज़ बैक फ्रॉम द कपड़े निकालने मशीन के बाद। और इसी के बाद अब मैं वापस आऊँगा वॉशिंग प्रोसेस में। अब आप देख सकते हैं कि ये रहे मेरे कपड़े, ये आप देख सकते हैं, ये कपड़े पड़े सारे। और अब ये मैंने दो चीज़ें ली हैं जिसके अंदर मैंने फुल पानी भर दिया। और अब पहले हम एक से निकालेंगे, फिर हम दूसरे से निकालेंगे। दूसरे से निकाल के अच्छी तरह इसको धो के ड्रायर में डालेंगे। ड्रायर से निकाल के, या अगर ड्रायर नहीं है किसी के पास तो कोई मसला नहीं, दोनों हाथ से अच्छी तरह निचोड़ें। और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, हमने बस तार के ऊपर डाल देना या जहाँ भी आप टाँग के सुखाना चाहो इसे, ठीक है, हो गया। इसके बाद बस आप फ्री हैं। और जब आपके कपड़े चेक करते रहें, सूखेंगे जब भी, तब उसके बाद आप फ्री। इसके बाद मैं अब आपको दीवार पे टांग के दिखाऊंगा जिस तरह हम टांगते हैं सारे, और जिस तरह बेहतर रहता है। ओके जी, ब्रेक लूँगा। इसके बाद ये धोने के बाद आता हूँ और इसको हमने एक तामिये में से या किसी भी बाल्टी में से हमने एक चीज़ को 2 या 3 बार मैक्सिमम या मिनिमम करना है ताकि अच्छी तरह हो जाए, साफ़ सरफ सारा बाहर आ जाए और अच्छी तरह आपको इसमें से अच्छी प्यारी प्यारी खुशबू आए। ओके, मैं फिर ब्रेक लूँगा थोड़ा सा और आता हूँ ब्रेक के बाद वापस। फ्रेंड्स, आसिफ इज़ बैक। ओए, कपड़े धो के यार थक गया हूँ, कपड़े निकाल के पानी से निकाल के थक गया हूँ। और अभी तक मैंने सिर्फ यही निकाले हैं 3 कपड़े, ठीक है, हो गया। और इसी तरह अच्छी तरह गाल के अच्छी तरह निचोड़ के, अगर दीवार है तो दीवार पे डाल दो, तार है तार पे डाल दो। इसी तरह उल्टा करके डालना। उल्टा करके डालने से आपको ये फ़ायदा होगा कि आपके कपड़े पे कुछ गंदा नहीं होगा पहले तो। और जब आप सीधा करके पहनोगे तो अंदर वाला साफ़ साइड साफ़ ही रहेगी और कपड़े नवे के नवे रहेंगे। और देख सकते हैं आप कपड़े किस तरह चमक रहे हैं, साफ़ बिल्कुल वाइट, ठीक है। इसी के साथ फ्रेंड्स अब इजाज़त लूँगा, बाय बाय करूँगा और वीडियो को एंड करूँगा और इख्तिताम करते हुए जाऊँगा। और आपसे बस यही कहूँगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगर कुछ पूछना हो, कोई किस तरह किया है,
कोई शॉपिंग के हवाले से कोई चीज़ें पूछनी हो, कोई कुछ भी पूछना हो, बस कमेंट कर देना, मैं आपको वापस रिप्लाई करूँगा और आपका हर बात का जवाब दूँगा। इसी के साथ इजाज़त लूँगा और नाम है आसिफ आदिल। बाय बाय।